आपका हमारे चैनल सास बहू एंड किचन में। आज हम बनाने जा रहे हैं पतोड़। ये बहुत ही आसान रेसिपी है। वैसे तो पतोड़ जो है उड़द की दाल का भी बनता है, सिर्फ उड़द की दाल का, और वैसे ये मसूर की दाल और चावल का भी बनता है। बट आज मैं आपको जो पतोड़ बनाना बताऊंगी वो बेसन का होगा। तो ये बहुत ही ईजी रेसिपी है, बहुत ही झटपट तैयार हो जाती है और खाने में चाय के साथ एक अच्छा स्नैक्स तैयार हो जाता है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आपको ये पतोड़ कैसा लगा। थैंक यू। फ्रेंड्स, पतोड़ बनाने के लिए मैंने लिया यहाँ पर अरबी के पत्ते। ये मार्केट में इजीली मिल जाएंगे और अगर आपने ये घर पे लगा रखे हैं तो ये घर से भी आपको मिल जाएंगे। यहाँ मैंने लिया 2 कप बेसन, थोड़ा सा मैंने आम का अचार लिया। ये 3-4 साल पुराना अचार है इसलिए काला हो गया है थोड़ा सा। ये घर का होममेड अचार है। यहाँ पर मैंने लिया नींबू। मैंने यहाँ पर 2 नींबू लिए हैं। यहाँ पर मैंने लौंग और इलायची को कूट लिया है, दरदरा इलायची और लौंग कूट लिया है। नमक स्वाद अनुसार। यहाँ पर लेंगे थोड़ा सा हम धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम एक बड़ा बर्तन लेंगे, एक मैंने यहाँ पर बोल लिया है, और उसमें हम बेसन डाल देंगे। बेसन डालने के बाद हम इसमें डालेंगे नमक और हल्दी पाउडर। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसे दाल और चावल से भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने दाल और चावल का ना बना करके सिंपल बेसन का पतोड़ बनाना यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी। उड़द की दाल और या मसूर की दाल, दोनों दालों में से किसी एक दाल को लेके और चावल को लेके भी आप बना सकते हैं। हम डालेंगे यहाँ पर धनिया पाउडर। धनिया पाउडर मैंने यहाँ पर 1 बड़ा चम्मच इस्तेमाल किया है। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। उसके बाद हम इसमें कुटी हुई इलायची और लौंग डालेंगे। यहाँ पर कुटी हुई इलायची और लौंग से लौंग का फ्लेवर और इलायची का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं लौंग और इलायची, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम नींबू का रस। यहाँ पर नींबू का रस या खट्टा बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास लेमन जूस नहीं है, नींबू का रस नहीं है, तो आप इसकी जगह आमचूर का इस्तेमाल करें, लेकिन खट्टा ज़रूर इस्तेमाल करें, नहीं तो फिर क्या होगा, अरबी के पत्ते जो हैं वो गले में खुजली करते हैं। तो हम यहाँ पर अब डालेंगे थोड़ा सा अचार। यहाँ पर अचार को बिल्कुल मैश कर लूँगी। मैंने पहले भी बताया था कि ये आम का अचार है। काला ये इसलिए दिख रहा है, ब्लैक इसलिए दिख रहा है क्योंकि ये मेरी माँ के हाथ का होममेड बना अचार है और ये 3-4 साल पुराना है। तो जब किसी भी चीज़ में सिट्रिक एसिड होती है और वो पुराना हो जाता है तो वो काला हो जाता है। अब धीरे धीरे पानी डाल करके हम स्मूथ बैटर इसका एक तैयार कर लेंगे, एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक स्मूथ बैटर, बिल्कुल एक अच्छा सा पेस्ट जो है वो रेडी हो गया है। तो अब क्या करेंगे, इसमें अचार अगर बीच बीच में मोटे मोटे लम्स अचार के आते हैं तो वो कोई बात नहीं, आप उसे अच्छे से मैश कर सकते हैं या फिर आप उसे एज इट इज़ भी छोड़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम एक प्लेट लेंगे और प्लेट के ऊपर हम अरबी के पत्ते जो है डालेंगे। अरबी के पत्तों को आप धुल लेंगे और धुल कर अच्छे से साफ़ कर लेंगे। अरबी के पत्तों में ये कुछ इस तरीके से डंडियाँ जो हैं वो निकली होती हैं, तो आप इसे अच्छे से कट कर लें। अदरवाइज़ ये जब आप बनाएंगे तो ये फट भी जाएंगे और खाने में भी टेस्ट इसका अच्छा नहीं आएगा, कड़वा टेस्ट आएगा। तो हम इस तरह से सारे पत्तों में से ये डंडियाँ मोटी काट लेंगे। अब डंडियाँ तो कट चुकी हैं, पत्ते भी धुल के साफ़ हो चुके हैं, तो हमने यहाँ पर क्या करना है कि पत्तों को उल्टा लेना है। ये सीधा है, ये सीधे तरफ है और ये उल्टा तरफ है, तो हम उल्टे तरफ से लेंगे। जो रफ पोर्शन होता है उस पोर्शन पे हम बैटर फैलाएंगे, क्योंकि अगर आप सीधे पोर्शन की तरफ आप बैटर फैलाएंगे तो वो स्मूथ होने की वजह से पूरा बैटर आपका अच्छे से फैलेगा नहीं और अच्छे से पतोड़ बनेगा नहीं। तो हम रफ साइड से जो है बैटर को अच्छे से चारों तरफ बिल्कुल दिल खोल के लगा लेंगे बैटर को, और इसके ऊपर हम परत लगाते जाएंगे, मतलब लेयर हम इस पर बनाते जाएंगे। मैं यहाँ पर 6 से 7 पत्तों का लेयर लगाऊंगी। आप चाहे तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा मोटा पत्ता हो जाता है पतोड़ तो लेयरिंग तो उसकी बहुत अच्छे से आती है, लेकिन वो पकने में टाइम भी काफ़ी लेता है। तो हम यहाँ पर 6 पत्तों का इस्तेमाल करेंगे। और पत्ते लगाते वक्त बिल्कुल ध्यान दें फ्रेंड्स कि अगर आपने इस तरीके से पत्ते लगाए हैं तो दूसरा पत्ता उसके अपोजिट लगाएंगे। जस्ट लाइक ये हार्ट शेप वाला जो पोर्शन है वो अभी फ़िलहाल आपके राइट हैंड साइड पे है, अब ये लेफ्ट हैंड साइड पे आप इसके हार्ट शेप का पोर्शन रखेंगे और नीचे वाला पोर्शन राइट साइड में होगा। आप ध्यान से देख सकते हैं कि मैं पत्तों को उलट पुलट के लगा रही हूँ, तो इस चीज़ का बिल्कुल अच्छे से ध्यान दें। और इसके बाद इसमें भी हम बैटर लगा लेंगे। इसी तरीके से आपको 6 से 7 पत्तों में लेयरिंग करनी है। तो सबसे नीचे मैंने बड़ा पत्ता रखा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, और सबसे ऊपर मैंने सबसे छोटा पत्ता रखा। अब इसे हम कुछ इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। तो फोल्ड करते वक्त हम इसमें भी ऊपर की तरफ बैटर लगा लेंगे, पेस्ट लगा लेंगे। उससे क्या होगा, ये अच्छे से चिपक जाएगा और जो पत्तों की लेयरिंग है वो खुलेगी नहीं। तो हम इसे कुछ इस तरीके से पैक कर देंगे और पैक करने के बाद हमें इसे स्टीम करना है।
आप इसे इस तरह से भी पैक करके छोड़ सकते हैं, और अगर आपने बहुत ज़्यादा मोटे पत्तों से लेयरिंग तैयार करी है, मतलब आपने 10-12 पत्तों से लेयरिंग तैयार करी है, तो आप इसे एक धागे से भी बांध सकते हैं। बट मैंने यहाँ पर 6 पत्ते ही लिए थे, तो ये आसानी से फोल्ड हो गए और बिल्कुल आसानी से चिपक गए। तो हम यहाँ पर सारे पत्तों को कुछ इस तरह से लगा देंगे और इसको हम स्टीम करने के लिए अब छोड़ देंगे। तो चलते हैं अब आगे की प्रोसेस में। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर स्टीमर लिया और स्टीमर में मैंने सबसे नीचे वाले पोर्शन में पानी गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था, और पानी जो है वो गर्म हो चुका है। तो अब क्या करेंगे, इसमें ऊपर वाले पोर्शन में हम थोड़ा सी ग्रीसिंग कर लेंगे, ऑयलिंग कर लेंगे। यहाँ पर ग्रीसिंग करना ज़रूरी है, अदरवाइज़ जो बेसन है वो चिपक जाएगा और फिर वो आसानी से निकलेगा नहीं और पत्ते भी उसमें चिपक जाएंगे और पतोड़ फटने लगता है। तो आप ग्रीसिंग अच्छे से कर ले। मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल से ग्रीसिंग किया है। उसके बाद हम इस पर पतोड़ जो है वो रख देंगे, यानी पत्ते जो है रख देंगे। अगर आपके पास बड़ा स्टीमर है तो आप एक साथ 2 पतोड़ रख सकते हैं। अगर आपके पास छोटा स्टीमर है तो आप एक बार में एक ही पत्ते रखें। बचे हुए बेसन को हम ऊपर से कुछ इस तरीके से लगा देंगे। जो प्लेट में हमारे बचे हुए बेसन थे बैटर, वो हम इस तरह से इस पर कुछ फैला देंगे और इसे हम ढक देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे 10 से 12 मिनट पकाएंगे। तो फ्रेंड्स 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। अब क्या करेंगे, हम इस पतोड़ को जो है वो पलट देंगे। कुछ इस तरफ से ये जो है पक चुका है, तो हम इसे पलट करके देख लेंगे। ये देखिए बिल्कुल आसानी से ये निकल गया है और बेसन भी बिल्कुल अच्छे से लगा हुआ है। तो अब दूसरी साइड भी हम इसे पका लेंगे। इस तरफ से ये पक चुका है, इसे भी हम 10 से 12 मिनट पका लेंगे। तो फ्रेंड्स अब हम 10 से 12 मिनट बाद लिड हटा करके देखेंगे और ये देखिए एकदम अच्छे से स्मेल बहुत अच्छी आ रही है। अब लग रहा है कि ये पक चुका है, लेकिन हमने यहाँ पर एक नाइफ़ डाल करके चेक कर लिया कि ये पक्का है कि नहीं। नाइफ़ हमने डाला और वो बिल्कुल आसानी से बाहर आ गया, स्मूथली बाहर आ गया। तो यहाँ पर मैंने पत्तों को जो है निकाल लिया था, पतोड़ को हमने जो है निकाल लिया था साइड में प्लेट में, और ये ठंडा हो गया है। तो ठंडा जब हो गया तो हम इसे जो है अब कट कर लेंगे। आप अपने मनपसंद शेप में इसे कट कर सकते हैं। मैं इसे नॉर्मली कट कर रही हूँ बिल्कुल। आप अपने अकॉर्डिंग जिस तरह से आप पसंद करते हैं आप उस तरीके से इसे कट कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे बिल्कुल ऐसे भी खा सकते हैं, बिल्कुल स्टीम्ड भी खा सकते हैं, अदरवाइज़ इसे फ्राई करके भी खा सकते हैं। तो हम चलेंगे इसे फ्राई करने के लिए। पहले हम इसे कट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम पैन लेंगे और पैन में हम अच्छे से ऑयल डाल करके इसे गरम कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है। ये अच्छे से बिल्कुल गरम हो चुका है। तो हम यहाँ पर पतोड़ को जो हमने पीसेस कट कर रखे हैं वो हम इसे फ्राई कर लेंगे, शैलो फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पर जो है ऑयल जो है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। तो हम यहाँ पर पतोड़ के जो पीसेस हैं हमने कट किए हैं वो हम इसे साइड में लगा देंगे, बिल्कुल अच्छे से तरीके से पूरे तवे पे फैला के लगा लेंगे और इसे हम शैलो फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट डीप फ्राई जो है वो ऑयल ज़्यादा आपका एब्जॉर्ब करेगा, ज़्यादा सोक करेगा। तो यहाँ पर हमने शैलो फ्राई किया और इसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ये ज़्यादा क्रिस्पी होता है। तो इसे हम शैलो फ्राई कर लेंगे और ये हेल्दी भी होता है। तो बस चलते हैं आगे की प्रोसेस में। गैस का फ्लेम हमने हाई रखा था और ये 2 से 3 मिनट बाद कुछ इस तरीके से पतोड़ जो हैं वो सिक गए हैं। एक तरफ से ये सिक गए हैं तो हम इसे पलट लेंगे और पलट के हम इसे दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आ रहा है। बिल्कुल बीच बीच में जो अचार और जो लौंग है वो थोड़े ज़्यादा ब्लैक से दिख रहे हैं, बट बहुत अच्छा कलर आ रहा है इसका। तो फ्रेंड्स 2 से 3 मिनट हो चुके हैं और ये दोनों साइड से अच्छी तरीके से बिल्कुल सिक गए हैं। आप देख सकते हैं कि ये पतोड़ बिल्कुल दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्प हो चुके हैं। मैंने पहले भी कहा था कि आप इसे डीप फ्राई कर सकते हैं, लेकिन डीप फ्राई में वो मज़ा नहीं है जो शैलो फ्राई में है। तो फ्रेंड्स ये लीजिए गरम गरम पतोड़ हरी हरी चटनी के साथ बिल्कुल रेडी है। इससे बारिश में आप इसका मज़ा लें।